أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، میں ہوں محسن رضا اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں 24/7 ٹیچرز آن لائن اور VSSS ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یوٹیوب چینل. دوستو، جو میں نے آپ کو پہلے چینل بتایا ہے 24/7 ٹیچرز آن لائن، یہ میرا ایک نیا یوٹیوب چینل ہے جس کے اوپر آپ کے جو مشکل سبجیکٹ ہیں ان کے لیکچرز میں نے ریکارڈ کر کے وہاں پہ رکھے ہیں. اس میں آپ کا یہ CS201 انٹروڈکشن ٹو پروگرامنگ C++ کے بھی میرے اپنے لیکچرز اویلیبل ہیں. آپ اگر C++ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ 24/7 ٹیچرز آن لائن کے اوپر جائیں اور وہاں پہ انٹروڈکشن ٹو پروگرامنگ کے میرے اپنے لیکچرز اویلیبل ہیں، آپ وہاں سے سیکھ سکتے ہیں. دوستو، اس چینل کا جو یو آر ایل ہے وہ میں نے ڈسکرپشن میں بھی ایڈ کر دیا ہے اور اس ویڈیو کے اختتام پر بھی آپ کو مل جائے گا www.youtube.com/teachersonline4u. آپ وہاں پہ جائیں اور وہاں پہ جو پروگرامنگ کے لیکچرز اویلیبل ہیں، میرے اپنے ریکارڈڈ ہیں، آپ ان سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. دوستو، آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ بھی CS201 انٹروڈکشن ٹو پروگرامنگ کی اسائنمنٹ نمبر جو 3 آئی ہوئی ہے ہماری، اس حوالے سے ہے. تو چلیے ہم اپنی اسائنمنٹ شروع کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے اس کی ریکوائرمنٹ یا انسٹرکشن کیا ہے. دوستو، ہماری اسائنمنٹ کے اندر ہمیں ایک پرابلم سٹیٹمنٹ دی گئی ہے، رائٹ اے کنسول بیسڈ امپلائی مینجمنٹ سسٹم تھرو بائنری فائل ہینڈلنگ. ہم نے ایک فائل مینجمنٹ سسٹم بنانا ہے، امپلائی مینجمنٹ سسٹم، اور اس میں فائل ہینڈلنگ ہم نے کرنی ہے. اور میرے اس فائل ہینڈلنگ کے اوپر بھی لیکچرز اویلیبل ہیں، اگر آپ وہ سن لیتے ہیں تو آپ اس سے بھی آپ کو اسائنمنٹ بنانے میں کافی ہیلپ ملے گی. ان آرڈر ٹو آبزرو ڈیٹا سیکیورٹی وی یوز بائنری فائل فارمیٹ سو دیٹ ڈیٹا کین ناٹ بی ریڈ ڈائریکٹلی فرام دا ٹیکسٹ فائل. ہمارا جو ڈیٹا ہے وہ ٹیکسٹ فائل سے جو ہے وہ ڈائریکٹلی ریڈ نہیں کیا جا سکتا. وچ ول بی پرفارم مینجمنٹ ایکشن آف این امپلائی بائی ٹیکنگ ان پٹ فرام دا یوزر بائی شوئنگ دا فالوئنگ 3 آپشن. اب جب ہمارا پروگرام چلے گا تو ہمارے سامنے 3 آپشن آئیں گی. پریس 1 ٹو ایڈ این امپلائی، پریس 2 ٹو ڈسپلے فائل ڈیٹا، اور پریس 3 انکریز امپلائی سیلری. کہ آپ کے پاس 3 آپشن ہیں، پہلی امپلائی کو ایڈ کرنے کی، دوسری آپ کی امپلائی کو دیکھنے کی، تیسری آپ کے امپلائی کی سیلری انکریز کرنے کی. آفٹر ڈیلنگ ود ایچ آپشن شو پرومپٹ ٹو یوزر اینڈ کنٹینیو پروگرام انٹل یوزر پریس دین وائی. جب تک پروگرام چلتا رہے گا اور یوزر وائی پریس نہیں کر دیتا، مطلب یس پریس نہیں کر دیتا، اس وقت تک آپ کا پروگرام چلتا رہے گا. انسٹرکشن ٹو رائٹ اے سی پلس پلس پروگرام، کچھ اور انسٹرکشن دی گئی ہیں. یوز کلاس امپلائی ٹو ڈکلیئر آل امپلائی بلونگنگس. آپ نے ایک کلاس ڈکلیئر کرنی ہے امپلائیز کی، اور اس کے بعد میک امپلائی ٹیکسٹ فائل فار سیونگ امپلائی ریکارڈ، اور آپ نے ایک ٹیکسٹ فائل بھی بنانی ہے امپلائی کے ریکارڈ کو سیو کرنے کے لیے. ایچ ٹائم پروگرام رنز چیک اینڈ ڈیلیٹ امپلائی ٹیکسٹ فائل اف آلریڈی ایگزسٹ. اگر آپ کی فائل وہ پہلے بنی ہوئی ہے تو آپ کا پروگرام جو ہے وہ اسے ڈیلیٹ کر دے گا. نیکسٹ ہے جی، سوئچ اسٹیٹمنٹ ول بی امپلیمنٹڈ ٹو پرفارم ملٹیپل کنڈیشنز اینڈ ٹو پرفارم ڈفرنٹ ایکشن بیسڈ آن کنڈیشن. آپشن 1 ہے، آپشن 2 ہے، آپشن 3 ہے، جو ہمیں اوپر آپشن دی گئی ہیں ایڈ امپلائی کرنے کے لیے، ڈسپلے کے لیے، اور انکریز امپلائی سیلری کے لیے. وہ آپشن وہ یوز کر سکتا ہے. رائٹ فنکشن ٹو پرفارم ٹاسک گیون آپشن، اور آپ نے جو فنکشن ہے ان کو پرفارم کرنے کے لیے، جو ٹاسک ہے ان کو پرفارم کرنے کے لیے فنکشن یوز کرنے ہیں. اسکرین شاٹ ہمیں کچھ دیے گئے ہیں. انیشلی پروگرام ایگزیکیوٹ فالوئنگ اسکرین شاٹ ول بی یوزر ٹو گیٹ ان پٹ فرام دا یوزر. سب سے پہلے یہ والا ایک ہمارے پاس آؤٹ پٹ آئے گی. اف یوزر پریس ادر دین 1 ایٹ دا فرسٹ ٹائم وداؤٹ کریئٹنگ فائل فار امپلائی دین شو ایرر ٹو دا یوزر. کہ آپ کو ایرر ان اوپننگ فائل کا میسج آنا چاہیے. نیکسٹ ہے جی، آپ کے پاس اف یوزر پریس 1، اگر 1 پریس کرتا ہے دین ٹیک امپلائی کارڈینل فرام دا یوزنگ پرومپٹ اسٹیٹمنٹ ایز فالو، سیو دیٹ ڈیٹا ان ٹو بائنری فائل
named employees.txt के अंदर आपका वो जो है डेटा सेव होना चाहिए अगर यूजर 1 प्रेस करता है. इफ यूजर प्रेस 2 देन शो ऑल एम्प्लॉय रिकॉर्ड, हमें सारे रिकॉर्ड नजर आना चाहिए वापस टू यूजर बाय रीडिंग द डेटा फाइल, जो हमारी डेटा फाइल क्रिएट हुई है employee.txt वाली, वो सारी की सारी हमें नजर आने चाहिए. ये उसका हमें स्क्रीनशॉट दिया गया है. अगले पेज के ऊपर हमें दिया गया है इफ यूजर प्रेस 3, अगर वो 3 प्रेस करता है देन आस्क एम्प्लॉय कोड फ्रॉम द यूजर, वो हमसे पूछेगा यूजर से के एम्प्लॉय कोड एंटर करे, देन टेक द अमाउंट ऑफ सैलरी टू बी इंक्रीज्ड एंड अपडेट रिकॉर्ड ऑफ द एम्प्लॉय. फिर हम सैलरी को बढ़ा सकते हैं और उसके हिसाब से हमारा रिकॉर्ड जो है वो भी अपडेट हो जाना चाहिए. तो ये है दोस्तों हमारी इस असाइनमेंट की रिक्वायरमेंट. तो चलिए जी हम इसके सोल्यूशन की तरफ चलते हैं. इसका सोल्यूशन जो है मैं आपको यहाँ पे सिर्फ कोड नहीं दिखाऊंगा बल्कि लाइव जो है आपको करके दिखाऊंगा ताकि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा समझ आ सके. उसके लिए हम स्टार्ट के बटन पे क्लिक करते हैं. डेव सी प्लस प्लस के प्रोग्राम पे हम लोगों ने क्लिक किया. क्लिक करने के बाद हम लोग गए न्यू पे, सोर्स फाइल पे क्लिक किया. सोर्स फाइल पे क्लिक करने के बाद हम लोग जो है अपना कोड करना शुरू करते हैं. और जैसे आपको पता है कि हम जो है सबसे पहले जो हमने फाइलें इंक्लूड करनी होती हैं वो इंक्लूड कर लेते हैं. इंक्लूड और सबसे पहले आईओ स्ट्रीम वाली होती है आईओ स्ट्रीम. उसके बाद हम एक और फाइल इंक्लूड करते हैं जिसको हम कहते हैं जी एफ स्ट्रीम. एफ स्ट्रीम जो है बेसिकली ये आपकी जो फाइल हैंडलिंग है इसको के लिए यूज की जाती है फाइल स्ट्रीम के लिए, तो उसके लिए हमने यूज की. उसके बाद शॉप फाइन इंक्लूड और एक हम स्ट्रिंग के लिए यूज करते हैं एफ टी आर आई एन जी स्ट्रिंग हैंडलिंग के लिए, तो उसके लिए स्ट्रिंग के लिए हमने यूज कर लिया. उसके बाद वही हफ्ते रिवायत हम यूजिंग नेम स्पेस और एफ टी डी आ गया. इसके बाद हम लोग अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं. अगर तो हमने फंक्शंस बनाने हैं तो हम सबसे पहले अपना फंक्शंस का कोड लिखते हैं, उसके बाद हम अपना मेन कोड लिखते हैं जिसके अंदर हम उन फंक्शंस को कॉल करते हैं. अब इस असाइनमेंट के सबसे पहले हम इसको सेव कर लेते हैं, सेव और डेस्कटॉप के ऊपर सेव कर लेते हैं. यहाँ पे मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ ताकि उस फोल्डर के अंदर फिर मैं आपको सारी चीजें जो है दिखा सकूँ. और यहाँ पे मैं इस फोल्डर का नाम रख देता हूँ जी वर्कर. और इस को ओपन करने के बाद इस फाइल का हम नाम रख देते हैं जी CS201 इंट्रोडक्शन टू प्रोग्रामिंग. और साथ में C++ भी ऐड कर देता हूँ. और उस फाइल का नाम रखते हैं असाइनमेंट AFFIGN असाइनमेंट नंबर 3, कि ये हमारी असाइनमेंट नंबर 3 का सॉल्यूशन है. सेव किया, ये हमारा प्रोग्राम साथ ही सेव हो गया. उसके बाद मैं आपको बता रहा था कि हम सबसे पहले फंक्शंस लिखते हैं, फिर उसका मेन प्रोग्राम लिखते हैं और फिर उन फंक्शंस को हम अपने मेन प्रोग्राम के अंदर कॉल कर लेते हैं. तो यहाँ पे हम लोगों ने जैसे हमें इंस्ट्रक्शन के अंदर बताया गया था कि हमने बनानी है क्लास तो एम्प्लॉयज की, तो हम सबसे पहले एक कीवर्ड यूज करते हैं क्लास. दोस्तों अगर आपने ये C++ सीखनी है तो नेट के ऊपर बल्कि यूट्यूब चैनल के ऊपर मेरे अपने C++ के लेक्चर्स अवेलेबल हैं. आप वहां पे जाएं और वहां पे जाने के बाद चैनल का नाम है 24/7 टीचर्स ऑनलाइन. URL इसका दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, वीडियो के अख्ताम पे भी आपको मिल जाएगा. तो आप वहां से C++ सीख सकते हो और वहां पे ऑलमोस्ट डेली एक लेक्चर अपलोड होता है, तो आप वहां से ये सीख सकते हो. हमने लिखा क्लास और क्लास का नाम हमने जो है वही वर्कर जो है वो रख दिया है. और क्लास की बॉडी के लिए हम लोग जो है कर्ली ब्रैकेट शुरू की. अब इस बॉडी के अंदर जो है हमने सारे के सारे फंक्शन जितने भी हैं वो लिखने हैं.
फंक्शन लिखने से पहले यहाँ पे हम कुछ दो वेरिएबल ले लेते हैं इंटीजर टाइप के। एक हमारा कोड है जिसके अंदर हम जो एम्प्लॉयज को कोड या आईडी असाइन होता है वो हम सेव करेंगे, और दूसरा इंट हम सैलरी का एक वेरिएबल ले लेते हैं जिसके अंदर हम एम्प्लॉयज की सैलरी को स्टोर करेंगे। उसके बाद ये जो हमारी क्लास है इसके हम कुछ पब्लिक फंक्शंस जो है वो डिफाइन करेंगे, जिनको फिर हम मेन के अंदर जो है कॉल करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप कोई प्राइवेट फंक्शन रखना चाहते हैं तो प्राइवेट का कीवर्ड यूज किया जाता है, अगर आप सारे फंक्शन जो हैं वो पब्लिक रखना चाहते हैं तो फिर आपको पब्लिक का कीवर्ड यूज करना पड़ेगा, PUBLIC पब्लिक। पब्लिक लिखने के बाद हम ये कॉलन लगाते हैं, उसके बाद फिर हम लोग जो है एक और फंक्शन वर्कर का लेते हैं जिसके अंदर हम जो है उसका कोड और सैलरी को जो है वो इनिशियलाइज कर देते हैं जो हमने ऊपर वेरिएबल लिए हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ जी कोड, कोड इज इक्वल टू जीरो, के इम्प्लाई जो कोड है वो हम जो वैल्यू एंटर करेंगे वो वहां से स्टार्ट होगी, फॉर द टाइम बीइंग इट इज इनिशियलाइज्ड बाय जीरो, की ये हमारा जीरो के साथ इनिशियलाइज है। उसके बाद फिर हम लिखते हैं सैलरी, सैलरी लिखा इक्वल लगाया, इसको भी हम जीरो से इनिशियलाइज कर देते हैं। तो ये हमारा एक जो है हमें कोड रिटर्न करेगा और सैलरी हमारी जो है वो भी हमने जीरो के साथ इनिशियलाइज कर दी। अब नेक्स्ट जो फंक्शन आता है वो आता है जी इंट, और हमने लिखा जी गेट वर्कर कोड, कि हम सबसे पहले जो है अपना हमारा जो वर्कर का कोड है वो गेट करना चाहते हैं। तो उसके लिए हम जहां पे भी गेट वर्कर कोड का फंक्शन कॉल करेंगे तो उससे क्या होगा, हमने उस वर्कर का जो भी या उस एम्प्लॉय का जो भी कोड मतलब एंटर किया होगा वो हमें वो रिटर्न कर देगा। तो इसके जो बॉडी है फंक्शन की उसके अंदर भी मैं लिख देता हूँ RETURN, रिटर्न और कोड, के हमें जब भी ये फंक्शन कॉल हो उसके नतीजे में हमें ये वो कोड रिटर्न कर दे। उसके बाद हम एक और फंक्शन लेते हैं जिसको मैंने लिखा void। अब इसकी जो डेटा टाइप है वो void लिखने का मतलब ये है कि ये हमें कुछ रिटर्न नहीं करेगा। तो void लिखा, void लिखने के बाद मैं इसको कहता हूँ जी add worker, कि जहां पर हमारा add worker का फंक्शन कॉल होगा वहां पे वो हमें जो है एड करने की जो हमारी टेक्स्ट फाइल होगी जो हमने बनानी है employee.txt उसके अंदर वो नए वर्कर को ऐड करना शुरू कर देगा। और जब भी वो कोई एडिशन करेगा तो उससे पहले हमें एक मैसेज आएगा, तो उस मैसेज को हम लिखने के लिए सी आउट लेस देन और फिर इन्वर्टेड कॉमास के अंदर जैसे हम लिखते हैं वो टेक्स्ट वो हमें जो कंसोल के ऊपर अपीयर होता है वो हमने लिखना है PLEA प्लीज एंटर एम्प्लॉय कोड, कि हमें जो है सबसे पहले एम्प्लॉय कोड एंटर करें। और एम्प्लॉय कोड के लिए देखें हमने ऊपर सी इन करवाना है और ग्रेटर देन एम्प्लॉय कोड के लिए हमने एक वेरिएबल ऊपर कोड डिफाइन किया हुआ है। उसके बाद फिर हम लोग अपना जो एम्प्लॉय की सैलरी है वो एंटर करवाएंगे, उसके लिए भी हम वही सी आउट लेस देन और यहाँ पे लिखेंगे प्लीज एंटर एम्प्लॉय सैलरी या वर्कर सैलरी। तो इसके बाद जो है हमारी वो सैलरी एंटर होगी, और आपको पता है कि हमने उसको भी किसी एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करवाना है, उसके लिए वही हमने ऊपर एक वेरिएबल सबसे पहले डिफाइन कर लिया सी इन ग्रेटर देन और सैलरी के नाम का हम एक वेरिएबल ले चुके हैं। उसके बाद इस फंक्शन को यहाँ पे हमारे ये खत्म हो जाएगा। अब देखें हमने दो फंक्शन बनाए हैं, एक गेट वर्कर का गेट वर्कर कोड का जिसके जरिए हम अपना जो कोड है वो गेट करेंगे, उसके बाद हमने बनाया है गेट एड वर्कर का, एड वर्कर के जरिए हम क्या करेंगे, एड वर्कर के जरिए हम लोग उस जो एम्प्लॉय का रिकॉर्ड है वो ऐड करेंगे। उसके बाद हम एक और फंक्शन लेते हैं जिसको हम कहते हैं void, और इस फंक्शन का नाम हम रखते हैं शो वर्कर वर्कर डेटा वर्कर्स डेटा,
कि हमारा जो रिकॉर्ड फेव हो गया है उस डेटा को हमने देखना है, उसके लिए हमने ये शो वर्कर डेटा के नाम से एक फंक्शन बना रहे हैं, और जिस जगह पर हम अपने मेन प्रोग्राम के अंदर जिस जगह पर इस फंक्शन को कॉल करेंगे उसके नतीजे में क्या होगा, उसके नतीजे में हमारा जितना भी डेटा उस employee.txt वाली फाइल के अंदर सेव होगा वो हमें सारे का सारा रिटर्न कर देगा, वो सारे का सारा हमें दिखा देगा। अब इस फंक्शन की बॉडी के अंदर हमने सिर्फ वो प्रिंट करवाना है cout less than, और हमने कहा कि जी यहाँ पे वर्कर कोड इज, और यहाँ पे मैंने इज इक्वल टू डाल दिया ताकि हमारा यहाँ पे जो है वर्कर का कोड प्रिंट हो सके। तो और cout less than, और यहाँ पे मैंने कोड जो हमने ऊपर वेरिएबल लिया था जिसके अंदर हमने कोड यूजर से इनपुट करवाया है, यहाँ पे वो वेरिएबल यहाँ पे हमने प्रिंट कर दिया है ताकि वो हमें कोड दिखा सके। इसके बाद cout less than, और मैंने लिखा जी एंड एल, इससे क्या होगा हमारी अगली लाइन पे चला जाएगा। उसके बाद हमने उसकी सैलरी भी देखनी है साथ, तो cout less than, और यहाँ पे हमने लिखा वर्कर इन्वर्टेड कॉमास के अंदर हमने लिखना है वर्कर सैलरी इज, यहाँ पे हमें वो वर्कर की जो सैलरी है वो हमें दिखा देगा, और उसको भी दिखाने के लिए cout less than, और हमने सैलरी के नाम से एक वेरिएबल लिया था और वही हम यहाँ पे salary सैलरी यही वेरिएबल यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ ताकि स्पेलिंग मिस्टेक ना हो। आपने भी इस बात का बहुत ख्याल रखना है कि स्पेलिंग मिस्टेक ना हो। और उसके बाद cout less than, और हमने एंड एल लगा दिया है। एंड एल हम इसलिए लगाते हैं ताकि हमारा जो कोड है उसमें और ब्यूटी आए, और जो आउटपुट आएगी वहां पे हमें क्लियर सारी चीजें नजर आएंगी। ये हमने देखें एक एड का फंक्शन यूज कर लिया, एक अब शो का फंक्शन यूज कर लिया। अब हमने उसकी सैलरी जो है वो या तो इंक्रीज करनी है, उसके लिए भी हम एक फंक्शन यूज कर लेते हैं void, और हमने लिखा जी सैलरी और हाइक। सैलरी हाइक क्या करेगा, वो एक न्यू वेरिएबल लेगा और फिर जितनी सैलरी हम इंक्रीज करेंगे वो उस फाइल के अंदर जाके अपडेट हो जाएगी। अब इस फंक्शन के अंदर हम एक समझ लें आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हैं या एक वेरिएबल पास कर रहे हैं जिसको हमने कह दिया इंट न्यू new salary, कि हम जहां पे new salary एंटर करेंगे वो वही जाके उस फाइल के अंदर अपडेट कर देगा। अब इस फंक्शन की जो बॉडी है वहां पे हम लिख देते हैं कि ये फंक्शन क्या करेगा। अब देखें हमारे पास जो सैलरी है ऑलरेडी एम्प्लॉय की वो इस वेरिएबल के अंदर है, हमने लिखा सैलरी और इसको साथ प्लस कर दिया, जहां पे आपने लिखना हो सैलरी प्लस सैलरी तो वहां पे हम ये प्लस शुरू में लगा देते हैं तो उससे हमारा ये काफी हद तक बेहतर हो जाता। हमने सैलरी प्लस लिखा, इक्वल्स लिखा, और इसको हमने कह दिया कि हमारा ये जो न्यू सैलरी वाला एक वेरिएबल हमने डिफाइन किया है तो ये इसके बराबर है। मतलब जहां पर एक सिंगल हम इक्वल्स लगा रहे हैं उसका मतलब ये है कि ये वैल्यू उसको असाइन की जा रही है, मतलब न्यू सैलरी वाली जो वैल्यू है वो सैलरी वाले वेरिएबल को असाइन की जा रही है। और जहां पर हम डबल इक्वल लगा देंगे इसका मतलब ये है कि वहां पे एज अ कंपैरिजन ऑपरेटर यूज हो रहा है और वहां पे वो इक्वल हो गया कि सैलरी इक्वल्स न्यू सैलरी, कि ये इसके बराबर है। तो हम यहाँ पे सेमी कॉलन लगा देते हैं कि हमारा जो न्यू सैलरी होगी वो असाइन कर दी जाए हमारे सैलरी वाले वेरिएबल को। ये तो दोस्तों हो गए हमारे फंक्शन जो हमने सारे यहाँ पे बनाए हैं। और यहाँ पे जहाँ जैसे आपका गेट वर्कर कोड है इसी तरह हम जो है गेट वर्कर सैलरी भी कर सकते हैं और उसको रिटर्न करवा सकते हैं यहाँ पे रिटर्न के अंदर सैलरी लिख के। अगर आपने सिर्फ कोड गेट करना है तो कोड गेट किया जा सकता है, और इसी तरह अगर आपने कहीं पर सैलरी गेट करनी है तो सैलरी भी इसी तरह गेट की जा सकती है। एक नया फंक्शन बना के इंट गेट वर्कर सैलरी और उसके बाद उसकी बॉडी के अंदर लिख देंगे रिटर्न सैलरी, तो वो फंक्शन जो है आपको सैलरी रिटर्न कर देगा। ये दोस्तों हमारे समझ लें कि क्लास और जो फंक्शन हैं वो यहाँ पे हमारे कंप्लीट हो जाते हैं। उसके बाद शुरू होता है हमारा मेन प्रोग्राम इंट मेन।
मेन भी एक फंक्शन है, इफली उसके साथ परंतफी आ गई और करली ब्रैकेट शुरू। अब इफ मेन के अंदर हम अपना सारे का सारा बाकी का कोड लिखेंगे और जो ऊपर हमने क्लास या फंक्शंस बनाए हैं उनको हम इसके अंदर अपने मेन फंक्शन के अंदर कॉल करेंगे। अब सबसे पहले हमने ऊपर एक फंक्शन वर्कर लिया था, तो उससे रिलेटेड हम एक वेरिएबल बनाना चाहते हैं जो उसको डील करेगा। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, जैसे ही हमने क्लास का वो नाम रखा होता है उसी का अगर हमने एक ऑब्जेक्ट बनाना है तो उसको पूरा वर्कर लिखने की बजाय हम लोग उसका एक वेरिएबल ले लेते हैं जिसको हम डब्ल्यू कह देते हैं। उसके बाद हम लोग एफ फ्रेम के लिए भी एक जो है समझ लें छोटा सा कीवर्ड ले लेते हैं एफ फ्रेम, और मैंने बी एफ पी जो है इसका एक छोटा कीवर्ड ले लिया। अब जहां पे भी फाइल हैंडलिंग की बात होगी, चाहे वो फाइल को ओपन करने की बात हो चाहे वो फाइल को क्लोज करने की बात हो, तो मैं लिखूंगा बी एफ पी डॉट ओपन, तो उससे हमारी टेक्स्ट फाइल ओपन हो जाएगी, और जहां पे लिखूंगा बी एफ पी डॉट क्लोज तो उससे हमारी फाइल जो है वो क्लोज हो जाएगी। और इसी तरह जो ऊपर डब्ल्यू मैंने लिया है, तो डब्ल्यू जो है जहां पे वर्कर पूरा लिखना होगा वहां पे मैं डब्ल्यू यूज करता रहूंगा। उसके बाद दो हम और ले लेते हैं वेरिएबल इंट टाइप के वर्कर नंबर के, हमारा जो वर्कर का समझ लें कोड है या जो हमने आईडी असाइन किया हुआ है वर्कर को वो आ जाएगा, और उसके साथ एक हाइग का आ जाएगा। हाइग से हम अपनी जो सैलरी है वो इंक्रीज करनी है, तो हाइग का भी एक वेरिएबल आएगा जिसके अंदर वो है हाइग की वैल्यू जो है वो स्टोर होगी। उसके बाद ऑप्शन इसलिए कि हमारा जो यूजर है उसने या तो 1 एंटर करना है या 2 एंटर करना है या 3 एंटर करना है, तो वो भी हमने किसी न किसी एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करवाना है और फिर आगे चल के उसको यूज करना है। ये हो गया जी हमारे सारे वेरिएबल। अब हम एक लूप चलाते हैं, वाइल लूप, और वाइल लूप की जो है इसके हम कंडीशन रखते हैं 1 के हर टाइम जो है वो 1 अगर होगा तो फिर हमारा ये वाइल लूप चलेगा, अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं होगी तो वाइल लूप नहीं चलेगा और उसे बाहर चला जाएगा जब यूजर जो है वो वाई प्रेस करेगा। अगर वो वाई प्रेस नहीं करता है इसका मतलब ये है कि हमारी जो कंडीशन है वो फॉल्स है और ये लूप जो है ये एग्जीक्यूट होता रहेगा। अब इस लूप की बॉडी के अंदर हम लोगों ने अपना बाकी का कोड लिखना है, और यहाँ पे हम सबसे पहले वही कि जो हमें स्क्रीन पे नजर आना चाहिए सी आउट लेफ्ट एन, और यहाँ पे हम लोग जो है लिखेंगे कि प्लीज सेलेक्ट योर गिवन चॉइस, कि आपको जो नीचे चॉइसेस दी गई हैं आप इक्वल्स और उसके बाद सेमीकॉलन, कि आपको नीचे जो चॉइसेस दी गई हैं आप उनमें से कोई एक चॉइस जो है वो सिलेक्ट कर लें। उससे क्या होगा, हमें जो नीचे चॉइसेस हैं उसमें वही कि अगर वो 1 प्रेस करता है तो वो 2 ऐड एन एम्प्लॉय, और 2 प्रेस करता है तो वो डिस्प्ले फाइल के लिए होगा, और अगर वो 3 प्रेस करता है तो वो इंक्रीज सैलरी के लिए होगा। इसी तरह हम सी आउट लेफ्ट एन और एंड एन लगा देते हैं ताकि हमारी ये जो लाइन है वो सेपरेट नजर आए। उसके बाद हमने लिखा सी आउट लेफ्ट एन, और फिर हमने कहा जी कि ये है 1 फॉर एडिंग एड वर्कर, कि हमारा जो है 1 वो एड वर्कर के लिए है, ने इक्वल प्रेस किया और उसके बाद सेमीकॉलन लगा दिया कि अगर यूजर हमारा 1 प्रेस करता है तो उससे क्या होगा, उससे हमारा जो वर्कर है वो हम ऐड फंक्शन कॉल करेंगे और वो हमारा वर्कर जो है हमारी जो टेक्स्ट फाइल बनेगी वर्कर डॉट टेक्स्ट वाली या एम्प्लॉय डॉट टेक्स्ट वाली उसके अंदर वो ऐड हो जाएगा। उसके बाद सी आउट लेफ्ट एन एंडल हमने लगा दिया ताकि ये भी हमारा एक ही लाइन के ऊपर आए और उसके बाद न्यू लाइन शुरू हो। उसके बाद सी आउट लेफ्ट एन और फिर यहां पे हमने लिखना था 2 फॉर डिस्प्ले वर्कर, के हमारा जो है वो डिस्प्ले वर्कर आना चाहिए जब यूजर जो है अगर वो अपनी चॉइस 2 एंटर करता है। उसके बाद सी आउट लेफ्ट एन और यहाँ पे भी हम एक एंडल यूज कर लेते हैं ताकि अगली लाइन से शुरू हो। सी आउट लेफ्ट एन
और फिर हमने लिखा यहाँ पे फ्री फॉर इंक्रीज वर्कर सैलरी, कि ये हमारा जब अगर वो थ्री प्रेस करता है तो उससे क्या होगा, हमारे जो वर्कर की सैलरी है वो इंक्रीज हो जाए। अब ये तीनों ऑप्शन तो हमने उसे दे दी, ये बाय डिफॉल्ट उसे स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही हैं। अब हमने उसे जो एंटर करवानी है वो हम लिखते हैं सी इन ग्रेटर देन ग्रेटर देन, हमने यहाँ पे वेरिएबल अपना जो है ऑप्शन जो हमने ऊपर लिया है वो कॉल कर देते हैं, वो यहाँ पे लिख देते हैं। ये जो ऑप्शन हमने यहाँ पे लिया है उसको हम यहाँ पे लिख देते हैं, और यहाँ पे मैंने पेस्ट किया ताकि स्पेलिंग मिस्टेक ना हो। अब जो यूजर है या तो वो वन एंटर करेगा या टू एंटर करेगा या थ्री एंटर करेगा, तो वो इस ऑप्शन के अंदर स्टोर हो जाएगा। जब वो इस ऑप्शन के अंदर स्टोर हो जाएगा तो फिर हम आगे उसको कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। तो हम जो है नीचे एक स्विच स्टेटमेंट शुरू करेंगे, और स्विच स्टेटमेंट ये हम लोगों ने जब डिसीजनल स्ट्रक्चर पढ़े थे जिसमें हमने इफ एल्स भी पढ़ा था और स्विच भी पढ़ा था, तो वहाँ पे अगर आप लोगों ने मेरे लेक्चर अटेंड किए हैं तो फिर आप लोगों को ये स्विच की समझ ठीक से आ जाएगी। अगर आप लोगों ने लेक्चर अटेंड नहीं किए हैं और आपको प्रोग्रामिंग सीखने में मसला आ रहा है, तो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि आप लोग मेरे न्यू चैनल 24/7 टीचर्स ऑनलाइन पे जाएं, वहाँ पे मेरे अपने रिकॉर्डेड लेक्चर्स अवेलेबल हैं सी प्लस प्लस के लिए, आप वो वहाँ पे जाके सुन सकते हैं। उसका जो URL है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने ऐड कर दिया है, और इस वीडियो के इख्तिताम पे भी आपको मिलेगा www.youtube.com/teachersonlineforyou, वहाँ पे जाके आप C++ सीख सकते हो। हम स्विच की बात कर रहे थे तो हम स्विच लिखने के लिए switch स्विच लिखा, और इस स्विच भी एक फंक्शन हमने शुरू किया, और इस फंक्शन को हमने जो है ये ऑप्शन दे दी कि जब ये ऑप्शन आपको मिल जाए तो यहाँ पे इस स्विच के अंदर बनाए जाते हैं केसेस। अब हम यहाँ पे जो है केस वन लिखते हैं, केस वन के जब हमारा स्विच केस वन अगर आए तो वो क्या करे, W मतलब ये जो हमारा वर्कर है वो जो है ऊपर जो हमने क्लास बनाई है वो उस क्लास में से जो हमारे फंक्शंस हैं ये देखें, बल्कि यहाँ पे आ भी गए हैं, उसमें ऐड वर्कर है, गेट वर्कर कोड है, सैलरी हाइक है, और शो वर्कर डेटा है, और वर्कर एक कंस्ट्रक्टर हमने बनाया हुआ है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले कॉल कर लेता हूँ ऐड वर्कर वाले को, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ जी ऐड, बल्कि यहाँ पे डबल क्लिक कर देते हैं तो ये फंक्शन जो है यहाँ पे आ जाता है। तो हमने लिखा W add worker, इसका मतलब ये है कि अगर यूजर वन एंटर करता है केस वन के मुताबिक तो फिर हमारा वो जो प्रोग्राम है एड वर्कर के फंक्शंस को कॉल करेगा, और उस एड वर्कर के फंक्शन के जो भी हमारी रिक्वायरमेंट है वो उसके मुताबिक उस वर्कर को ऐड करेगा। और फिर हम जो है नीचे लिखते हैं BFP.open के हमारा जो है ओपन के हमारी जो है इससे फाइल जो है वो ओपन करेगा, इस पर डबल क्लिक किया। अब यहाँ पे देखें हमें जो है जैसे जैसे ये बिल्कुल नीचे आपको बता रहा है कि ऊपर हमने जो सारी चीज़ें डिफाइन की हैं वो यहाँ पे हमने वैसे लिखनी है। तो इफ ओपन जब करेगा तो उस फाइल को ओपन करने के लिए यहाँ पे जो ये जो BFP लिखा गया है और डॉट ओपन, ओपन का मतलब ये है कि वो इसके नतीजे में आपकी एक टेक्स्ट फाइल जो है वो क्रिएट करे। तो यहाँ पे जो है मैं उस टेक्स्ट फाइल का नाम रख देता हूँ, और हमें जो इंस्ट्रक्शन के अंदर उस टेक्स्ट फाइल का नाम दिया गया है वो दिया गया है इम्प्लॉइज employee.txt के, हमने जो है employee.txt के नाम से जो है फाइल बनानी है। उसके बाद हमने कॉमा लगाना है, कॉमा लगाने के बाद IOF, और ये हम जो है यहाँ पे ये सी की कुछ चीजें हैं, ये सेम एज इट इज जैसे मैं लिख रहा हूँ, ये इनपुट आउटपुट सिस्टम के लिए और बाइनरी के लिए है और ऐप के लिए है, ये आप सेम एज इट इज ऐसे ही लिख लें, ये नीचे बल्कि आपको लिखी हुई भी नजर आ रही है, यही जो है आप बिल्कुल सेम यही हमने टाइप करनी है, इनपुट आउटपुट, और फिर आगे हमने
बाइनरी ये समझ लें एक, ये भी एक लाइब्रेरी है, आप इसको सेम एवरेटिव ही टाइप कर लें। अब अगर आपने मेरी वो लेक्चर सुने हैं तो वहां पे मैंने इनके बारे में विद इन डिटेल जो है वो लेक्चर बनाया हुआ है, आप वहां पे जाके इस लेक्चर को भी सुन सकते हो कि ये इनका मकसद जो है किसी भी प्रोग्राम के अंदर लिखना क्या होता है और क्यों हम इनको लिखते हैं। इसके बाद फिर हमने सेमी कॉलन लगाया और अगली लाइन के अंदर फिर हम जो है ये ओपन करने के बाद हमारी ये फाइल जब ओपन हो जाएगी तो bfp.write write के हम एक फंक्शन जो है वो इसको कॉल करते हैं। और यहाँ पे जो है राइट के अंदर क्या करें, हम चार टाइप का एक जो है समझ लें वेरिएबल समझ लें वो ले रहे हैं चार, और स्टेरिक लगाया ताकि वो हमारी लोकेशन को भी वो सेव करता रहे, और एंड लगा के हमने W लिखा, और उसके बाद जो है कॉमा लगाएंगे, उसके बाद साइज लगाएंगे कि हमारा जितना भी जो है साइज होगा वो। और आप जो है ये वाली चीज भी जो है मेरा जो फाइल हैंडलिंग वाला लेक्चर है उसके अंदर भी मैंने समझाया हुआ है, और ये हम यूज करते हैं हमारी जो डायनेमिकली हम मेमोरी एलोकेट करते हैं उसके लिए। तो हम सबसे पहले वो नंबर्स बताते हैं कितने नंबर्स होंगे, हमने चार टाइप के उसके अंदर एम्प्लॉय का कोड और उसकी सैलरी स्टोर करवानी है, और उसके बाद साइज ऑफ बता दिया है कि वो कितने साइज का होगा, 8 byte का होगा, 4 byte का होगा, इसलिए हम ये साइज ऑफ यूज करते हैं। और उस साइज ऑफ को जो है हम लोग यहाँ पे वो एक जो है वर्ड जो हम ऊपर W यूज करते आ रहे हैं वर्कर के लिए वो दे देंगे ताकि वो इसको यहाँ पे स्टोर कर ले। इसके बाद सेमी कॉलन लगाया, उसके बाद फिर हम BFP और डॉट क्लोज हम उसको लगा देते हैं, और ये भी एक फंक्शन है। और ये अब यहाँ पे देखें एक डॉट ओपन का फंक्शन है, इससे फाइल आपकी क्रिएट होगी, उसके बाद डॉट राइट का उसके अंदर लिखा जाएगा जो भी आपने लिखना है, उसके बाद डॉट क्लोज का। ये तीनों फंक्शन आपने जब भी कॉल करने हैं इकट्ठे ही कॉल होते हैं और इकट्ठे ही जो है ये बंद होते हैं कि फाइल पहले ओपन की मतलब क्रिएट हो गई, फिर आपने उसके अंदर लिखा और फिर उस फाइल को क्लोज जरूर करना है, और उसके बाद हमारी ये पहली केस वन की स्टेटमेंट है ये खत्म हो जाती है। तो यहाँ पे हम ब्रेक का कीवर्ड लगा देते हैं ताकि हमारे जो अगले केसेस हैं वो ना एग्जीक्यूट हो। अब इस फर्स्ट केस के बाद हम फिर सेकंड केस लेते हैं। अब उस सेकंड केस के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम जो है वापस केस टू, अब इस केस टू के अंदर क्या करना है, केस टू के अंदर हम लोगों ने हमारी जो फाइल है उसके अंदर जो डेटा पड़ा हुआ है उसको हमने किस तरीके से डिस्प्ले करना है। तो हम यहाँ पे क्या है उस हवाले से bfp.open के हमारी वो फाइल जो है ओपन हो, और उसके बाद फिर हम वही जो है अपना ऊपर वाला कोड जैसे हमने लिखा है सेम वही नीचे लिखेंगे employee.txt, उसके बाद हम लगाएंगे एक कॉमा, उसके बाद फिर वही IOF और ये कॉलन, उसके बाद फिर हम इन लगाएंगे ताकि हमारी उसके अंदर अब पहले हमने आउट किया है अब इन कर, उसके बाद ये लाइन आ गई IOF, उसके बाद ये डबल कॉलन और फिर बाइनरी हमारी वही आ गई, सेमी कॉलन लगाया, सेमी कॉलन लगाने के बाद bfp.cg और यहाँ पे हमने इसको जो है वो 0 लिखा, उसके बाद सेमी कॉलन लगाया, और उसके बाद हमने एक इफ कंडीशन लगानी है, इफ कंडीशन नॉट इक्वल bfp, अगर वो हमारा इफ के इक्वल नहीं है तो वो हमें क्या करे एक मैसेज दे एरर इन ओपनिंग फाइल, कि अगर आपकी फाइल यूजर जो है वो केस वन प्रेस नहीं करता और केस टू मतलब टू प्रेस कर देता है तो वो सबसे पहले आपको एक वार्निंग मैसेज देगा कि आपकी फाइल जो है वो ओपन नहीं है, आप पहले उस फाइल को ओपन करें। उसके लिए हमने नॉट bfp लिखा और फिर इसको इफ कंडीशन के साथ हम इसको चेक कर रहे हैं। यहाँ पर मैं एक एंटर प्रेस कर देता हूँ ताकि हमें और क्लियर नजर आए। इफ लिखा, इसके बाद हमने लिखा जी सी आउट लेस देन और इनवर्टेड कॉमास के अंदर हमने लिख दिया जी
error in opening file, कि हमारी जो फाइल है वो ओपन नहीं है. सबसे पहले आपने इस फाइल को ओपन करना है. यहाँ पे हमने सेमी कॉलन लगाया, सी आउट लेफ्ट एन, और फिर हमने एंड एल एक यूज कर लेते हैं ताकि हमारा जो है कोड अगली लाइन के ऊपर चला जाए. उसके बाद हम एल्फ कंडीशन लगाते हैं कि अगर फाइल ओपन है, ये तो है, अगर फाइल ओपन नहीं होती तो हमने एरर इन ओपनिंग फाइल लगा दिया. अगर हमारी फाइल ओपन है तो फिर वो क्या करे, यहाँ पे ई एल एफ ई एल्फ, और फिर इस एल्फ की ब्रैकेट के अंदर हम लोगों ने लिखा जी वाइल, कि यहाँ पे फिर एक वाइल लूप चल रहा है बी एफ पी डॉट रीड, कि वो उस फाइल को रीड करे, और उसको रीड करने के बाद फिर वही हमारा जो ऊपर हमने चार लिया है, चार स्टार, और उसके बाहर जो है एंड डब्ल्यू और कॉमा साइज ऑफ, साइज ऑफ की जगह पे हमने वही डब्ल्यू से दे देना है, और उसके बाद हमारी जो ब्रैकेट है वो हमारी ऑलमोस्ट ये मेरे ख्याल में पूरी है, कंप्लीट हो जाएंगी. चार के साथ एफ, ये हमारी यहाँ पे भी एक ब्रैकेट, ओहो ब्रैकेट आएगी, और फिर एंड के ऊपर हम, ये चार की हो गई, ये हमारी फाइव की हो गई. अब मेरे ख्याल में ये ठीक है. उसके बाद फिर हमने करली ब्रैकेट शुरू की. करली ब्रैकेट के अंदर हमने कहा जी डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट शो वर्कर, हमने शो वर्कर वाला फंक्शन यहाँ पे कॉल कर लेना है ताकि हमारे जो वर्कर का डेटा है वो शो हो. आप देखें केस वन के अंदर हम लोगों ने इस फाइल को ओपन किया, उसको रीड किया, उसके अंदर कुछ लिखा और फिर उसको क्लोज कर दिया. इसी तरह जो हमारा केस टू बना है वो सबसे पहले अगर यूजर जो है वो टू प्रेस कर देता है तो वो चेक करेगा कि फाइल हमारी ओपन है. हमने यहाँ पे बी डब्ल्यू एफ पी बाइनरी फाइल समझ लें, वो बी डब्ल्यू एफ बी एफ पी लिया हुआ है. अगर वो ओपन नहीं है तो वो यहाँ पे सी आउट हमें एरर इन ओपनिंग फाइल दे देगा. अगर हमारी फाइल ओपन है तो फिर उसमें से वो हमें शो वर्कर डेटा, कि हमें ने जो वर्कर का डेटा इसके अंदर स्टोर किया हुआ है वो हमें यहाँ से दिखा देगा. उसके बाद एक हमारा केस थ्री भी बनेगा, लेकिन उस केस थ्री को बनाने से पहले हम लोग जो है हमारी जो वाइल कंडीशन है इसके बाद हम लोग इस को जो है वो हम बी डब्ल्यू एफ डॉट क्लोज भी करेंगे जैसे हमने ऊपर किया है. तो उस क्लोज को करने के लिए मैं ऊपर वाला ही जो दोनों लाइनों का कोड है वो उठा के नीचे पेस्ट कर देता हूँ ताकि हमारा ये काम जो है, ये केस जो है हमारा कंप्लीट हो जाए. हम यहाँ पे आते हैं और इस केस टू के अंदर यहाँ पे ये मैंने लिख दिया है, और यहाँ पे हमारा जो केस टू है वो कंप्लीट हो जाता है. और ब्रेक लगाने का फायदा वही है, अगर आप मेरा वो स्विच वाला लेक्चर सुनेंगे तो उसके अंदर आपको कंप्लीट से वो चीजें समझ आ जाएंगी. इसके बाद केस थ्री है. केस थ्री के अंदर हमने क्या करना है वो भी हम डिफाइन कर लेते हैं, कि अगर यूजर वन एंटर करेगा तो वो एक फाइल ओपन करेगा, उसके अंदर हम लिखेंगे, फिर वो फाइल क्लोज हो जाएगी. केफ टू अगर वो ओपन फाइल नहीं है उसको चेक करेगा, वो हमें एक मैसेज देगा एरर इन ओपनिंग फाइल का, अगर ओपन है तो वो हमें रिकॉर्ड दिखा देगा. अब तीसरे के अंदर हमने अपनी सैलरी इंक्रीज करनी थी, तो वो सैलरी इंक्रीज करने के लिए हम यहाँ पे केफ थ्री सी आउट लेफ्ट देन और सबसे पहले एम्प्लॉय कोड. हम यहाँ पे एम्प्लॉय कोड जो है, जब हमने सैलरी इंक्रीज करनी है तो हमने उसको एम्प्लॉय कोड बताएंगे कि किस एम्प्लॉय की सैलरी आपने इंक्रीज करनी है. तो यहाँ पे हम लिखते हैं ऊपर जैसे हमने लिखा है, यहाँ पे ऐड वर्कर डिस्प्ले वर्कर इंक्रीज वर्कर सैलरी और वर्कर कोड आ जाएगा जी. वर्कर कोड के आप वर्कर का कोड एंटर करें जिसकी आप सैलरी इंक्रीज करना चाहते हैं. तो हम यहाँ पे सेमी कॉलन लगाएंगे और उसके बाद हमने फी इन, बल्कि इसकी साथ ही फी इन और ग्रेटर देन और यहाँ पे हमने ऊपर वर्कर नंबर के नाम से एक वेरिएबल लिया था जो हमने इस
मेन के अंदर लिया था वो वेरिएबल यहाँ पे दे देते हैं, ताकि हमारा जो कोड है जो यूजर एंटर करेगा कि इफ एम्प्लॉय की सैलरी इंक्रीज कर दो, उसको इफ के अंदर स्टोर कर लेगा। और जब वो स्टोर कर लेगा तो हम क्या करेंगे, हम सी आउट ग्रेटर देन ग्रेटर देन, जब वो हमारे पास एम्प्लॉय के अगेंस्ट रिकॉर्ड आ जाएगा तो हम कहेंगे यहाँ पे सैलरी हाई, कि सैलरी जो है वो आपने कितनी उसकी इंक्रीज करनी है वो एंटर करें, सेमी कॉलन लगाया, उसके बाद उसको भी हमने सी इन करवा के और ऊपर हमने एक वेरिएबल लिया हुआ हाइक का, इसको हम कॉपी करके यहाँ पे रख देते हैं कि वो जो सैलरी एंटर करेगा वो इस वेरिएबल के अंदर जाके स्टोर हो जाएगी। और फिर हम कहते हैं बी एफ पी डॉट ओपन के वो उस फाइल को ओपन करें, और इसके अंदर जो है हम लोग वो अपनी फाइल का नाम देते हैं जो हमने ऊपर दिया है एम्प्लॉय एम्प्लॉय डॉट टेक्स्ट, कॉमा लगाएंगे और आई ओ एस और कॉलन इन के हम उस फाइल के अंदर इन कर रहे हैं, यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा यहाँ पे आएगा और ये वाला खत्म होगा। उसके बाद फिर हम लिखते हैं आई ओ एफ आउट के वो हमें आउट पुट हमें दिखाएगा, और फिर हम जो है एक लाइन लगा के आई ओ एफ कॉलन के साथ बी आई एन ए आर वाई बाइनरी, और उसके बाद हमारी ये ब्रैकेट खत्म हो गई सेमी कॉलन, ये तो हो गई हमारी फाइल ओपन। अब इसके अंदर हमारा वो सीक जी के जरिए हम वो इसको गेट कर लेते हैं बी एफ पी डॉट सीक सीक जी, और फिर हमने जीरो लगाया सीक सीक जी, और यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर जीरो लगाया और उसके बाद सेमी कॉलन। उसके बाद हम लोगों ने फिर यहाँ पे एक लूप चलाना है कि हमारी जो वर्कर की सैलरी हाइक हुई है वो उधर जाके स्टोर भी हमने करवानी है। तो हम यहाँ पे वाइल और बी एफ पी डॉट रीड, और उसके बाद हमारा चार स्टेरिक कॉमा डब्ल्यू साइज ऑफ, और इसके साथ हम लोगों ने इसको W दे दिया, और उसके साथ ही हमारा जो है ये चार की ये W की, और ये मेरे ख्याल में सारी ब्रैकेट हमारी अब ठीक है। उसके साथ ही हम लोगों ने एक करली ब्रैकेट शुरू की, इसके अंदर हम लोगों ने इफ वर्कर नंबर, इसकी हम बॉडी लिखेंगे वर्कर, ऊपर हमने वर्कर नंबर लिया हुआ है, अगर हमारा वर्कर नंबर जो है वो एग्जिस्ट नहीं करता तो वो उस सूरत में भी हमें कोई मैसेज रिटर्न करेगा, अगर एग्जिस्ट करता है तो वो हमें वहां पे उस वर्कर के अगेंस्ट जो है कोड दिखाएगा। तो w डॉट वर्कर ये हमारा फंक्शन ऊपर हमने एक बनाया हुआ है, तो यहाँ पे w डॉट गेट वर्कर कोड ये इसके असाइन कर दिया है, मतलब इसके इक्वल ये वाला एक फंक्शन कॉल होगा, और इसकी ब्रैकेट भी हमारी क्लोज हो जाएगी, और इफ की भी एक करली ब्रैकेट है और उसके अंदर हम उस इफ की बॉडी लिखते हैं w डॉट सैलरी हाइग, और यहाँ पे एच आई की ई हाइग सेमी कॉलन, और उसके बाद बी एफ पी डॉट सीक पी और साइज ऑफ w, और फिर कॉमा लगा के आई ओ एफ कॉलन कॉलन, और उसके साथ ही हमारा सी यू आर गैजेट करंट के लिए और सेमी कॉलन, और उसके बाद बी एफ पी डॉट राइट, और यहाँ पे हम चार स्टेरिक और उसके साथ एंड w
कॉमा 5 ऑफ, और इफ को हमने w लगाया और यहां पे सेमी कॉलन लगा दिया। तो इस तरीके के बाद उसके बाद हमारा जो है वो ब्रेक वाला लगता है, तो हम यहां पे ब्रेक वाला जो है मैं ऊपर से कॉपी करके, और फाइल को भी हमने क्लोज करना है तो उस फाइल को भी हम क्लोज करते हैं और यहां पे इस ब्रेक वाले को पेस्ट कर दिया। उसके बाद हमारा एक मैं डिफॉल्ट बना देता हूं, डिफॉल्ट, ताकि अगर हमारा कोई भी कुछ भी कॉल नहीं होता तो डिफॉल्ट क्या कॉल हो। तो यहां पे लिखता हूं सी आउट लेस देन और इनवर्टेड कॉमास के अंदर यहां पे मैं लिख देता हूं जी इन वैलिड ऑप्शन, कि आपने जो ऑप्शन है अगर यूजर हमारा 1 2 3 की बजाय 4 या 5 या 6 एंटर कर देता है तो फिर वो ये डिफॉल्ट एक कॉल होगा और इसके अंदर हमें मैसेज जो आएगा वो यही आएगा कि आपका जो है इनवैलिड ऑप्शन है, आप जो है एक वैलिड ऑप्शन सेलेक्ट करें। और यहां पे भी हम ब्रेक लगा देते हैं कि अगर ये कॉल होता है तो फिर भी एक ब्रेक आएगी। दोस्तों ये था हमारा कोड, थोड़ा सा ट्रिकी है, कॉम्प्लेक्स है, आपने अगर सेम एज इट इज भी टाइप कर लिया इसमें, आपने जहां पे मैंने जो वेरिएबल्स लिए हैं जैसे ये वर्कर नंबर है, हाइग है, और ऊपर भी हमने जहां पे क्लासेस बनाई है वहां पे भी कुछ वेरिएबल या कोड लिया है, सैलरी, तो आप आईडी ले सकते हो, SAL लिख सकते हो, ये सारी चीजें अगर आप चेंज कर लेते हैं तो आपके असाइनमेंट में अच्छे नंबर आ सकते हैं। असाइनमेंट का कोड टाइप करने के बाद हम इसको करते हैं जी कंपाइल। कंपाइल करने के बाद देखें एरर भी जीरो, वार्निंग भी जीरो, इसको करते हैं हम रन। अब देखें यहां पे हमारे पास आ रहा है प्लीज सेलेक्ट योर गिवन चॉइस, यहां पे ये यहां पे आ रहा है, तो यहां पे हम एक एंडल एक और यूज कर देते हैं जहां पे वर्कर सैलरी लिखा हुआ है, तो यहां पे वर्कर सैलरी यहां पे लिखा हुआ है, यहां पे हम एक एंडल यूज कर लेते हैं, एंडल हमने यूज किया, सेव किया, इसको दोबारा कंपाइल किया, दोबारा कंपाइल करने के बाद हम इसको दोबारा रन करते हैं और यहां पे देखें हम जो है 2 एंटर करते हैं और यहां पे देखें उसने कहा कि जी एरर इन ओपनिंग फाइल, अगर मैं 3 एंटर करता हूं तो फिर भी वो हमें कहता है वर्कर कोड हमसे मांग रहा है, अभी हमारे पास कोई रिकॉर्ड सेव नहीं है, अगर मैं 2 एंटर करता हूं और यहां पे सैलरी 3 एंटर करता हूं तो उसने हमें कुछ भी नहीं दिया। अब यहां पे दोबारा मैं 1 सेलेक्ट करता हूं तो इससे वो कहता है कि हमारी जो फाइल है वो ओपन हो जाएगी और वो कह रहा है जी प्लीज एंटर एम्प्लॉय कोड, एम्प्लॉय कोड जो है वो मैं 10 डाल देता हूं, उसके बाद एम्प्लॉय सैलरी जो है वो मैं 20 डाल 200 डाल देता हूं। तो अब हम इस रिकॉर्ड हमारा सेव हो गया, हम इस रिकॉर्ड को अब देख भी सकते हैं, 2 का जब हम बटन प्रेस करेंगे तो हमारा रिकॉर्ड देखें यहां पे देखें वर्कर कोड 10 और वर्कर सैलरी 200 आ गई। अगर हम इसकी सैलरी को इंक्रीज करना चाहते हैं तो वो हम 3 प्रेस करेंगे, एंटर करेंगे, वो कहता है जी वर्कर कोड डालें, हमने देखें एक ही रिकॉर्ड सेव किया है तो 10 हम वर्कर कोड एंटर कर देते हैं और सैलरी हाइक, पहले हमारी सैलरी 200 थी अब मैं 500 एंटर कर देता हूं, एंटर किया तो हमारा वो रिकॉर्ड जो है वो अपडेट हो गया। उसके बाद हम इसको दोबारा भी डिस्प्ले कर सकते हैं, अगर मैं 2 प्रेस करके एंटर करता हूं तो यहां पे देखें हमारी वो सैलरी भी इंक्रीज होके आ जाएगी और कोड भी, तो इसमें कोड में कहीं कोई गलती है इस वजह से यहां पे ये ठीक से नहीं दिखा रहा। तो ऐसे दोस्तों आप अपनी असाइनमेंट बना सकते हो। अगर मैं आपको वो फोल्डर दिखाऊं जो हमने वर्कर के नाम का बनाया था तो यहाँ पे देखें वही 3 फाइल, हमारी एक प्रोग्राम वाली और यहाँ पे हमारा वो कोड जो हमने कंपाइल किया और उसके बाद वो टेक्स्ट फाइल जो हमारी टेक्स्ट फाइल बनी है जैसे हमें पिक्चर दिखाई गई है, यहाँ पे देखें ये पिक्चर बिल्कुल उसी तरीके से है। तो दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट, आप लोग, मैं फिर वही कहूंगा कि अगर आप लोग प्रोग्रामिंग सीखना चाहते हैं तो youtube.com/teachersonlineforyou पे जाइए, वहां पे मेरे प्रोग्रामिंग के लेक्चर्स अवेलेबल हैं, आप उन्हें सीख सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं अगली किसी असाइनमेंट सॉल्यूशन के साथ या GDB सॉल्यूशन के साथ, उस वक्त तक के लिए मोफिन भाई को इजाजत दीजिए, थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।